हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी ठीक है ना। और घर पे बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं ना, मास्क का प्रयोग ज़रूर करना है। ठीक है, आज हम क्लास थर्ड की इंग्लिश करेंगे। इंग्लिश में हमने अभी तक बिग अल्फ़ाबेट, स्मॉल अल्फ़ाबेट, साउंड सीखे हैं। ठीक है, आज हम साउंड ऑफ ए के वर्ड सीखेंगे। ओके, चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, ये लिखा है साउंड ऑफ ए, लुक एंड रीड। हम देखेंगे और इसे को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम ये पढ़ते हैं बैट। बैट मीन्स बल्ला, देख रहे हो ना पिक्चर। ये है कैट। कैट मीन्स बिल्ली। ठीक है, ये है पेन। पेन मीन्स बर्तन, फ्राई पैन बोलते हैं ना, हमारे रसोई में काम के यूज़ होने वाली चीज़ें हैं। वैन। वैन मीन्स गाड़ी। रैट। रैट मीन्स चूहा। मैट। मैट मीन्स चटाई। टैग। टैग मीन्स जो ये बांधने का जैसे टैग होता है कि हम कोई बुक पढ़ रहे हैं और हमें जैसे बीच में उठना पड़ता है, तो हम उसके अंदर ये टैग होते हैं, लगा देते हैं, तो इससे हमें पता चल जाता है कि हमने कौन सा पेज पढ़ा था। फैट। फैट मीन्स मोटा। फैन। फैन मीन्स पंखा, ये सबके घरों में होता है। बैग। बैग मीन्स बस्ता, इसमें जैसे आपके पास बैग है, स्कूल लेके आते हो ना अपनी बुक से रख के। हैट। हैट मीन्स टोपी। मैन। मैन मीन्स आदमी। कैप। कैप मीन्स कैप, इसको कैप भी बोल सकते हैं, टोपी भी बोल सकते हैं ना। कैप दो तरह की होती है ना, एक हैट बोलते हैं, ये गोल वाली हो गई। कैप ये फ्लैप वाली आगे से हो गई। ठीक है बच्चों, अब तो आपको साउंड ऑफ ए के वर्ड समझ में आ गए ना। आप इसकी घर पे बैठ के प्रैक्टिस करना। ओके, थैंक यू।